फिर से आया दादाजी के जमाने वाला सूटकेस का जैसा कैरी करने वाला कंप्यूटर। ये तो लेटेस्ट न्यूज है। कस्टमर कह रहे विंडोज 10 इंस्टॉल करना और बच्चा का खेलने के लिए कुछ बेसिक गेम भी डाउनलोड करना है। मस्त जोक मारा रे। कॉन्फ़िगरेशन देखे एसएसडी लगल है, डुअल कोर का प्रोसेसर और 2 GB का DDR2 रैम। इसमें बेसिक गेम तो छोड़ो, विंडोज 10 भी नहीं चलेगा। और विंडोज 10 या गेम दोनों के लिए पीसी को अपग्रेड करना पड़ेगा। इसलिए बजट को देखते हुए इस पीसी में हम लगा रहे S61 का मदरबोर्ड, कोर i3 का प्रोसेसर, सीपीयू फैन, 4 GB का रैम और छोटा सा ढांचा। तो फड़फड़ा के पहले सब पार्ट पुर्जा को अनबॉक्स करके बोर्ड का सेक्शन रेडी करते हैं। फिर कैबिनेट में असेंबल कर देते हैं और विंडोज 10 इंस्टॉल कर देते हैं। लो, हो गया पुराना पीसी अपग्रेड और न्यू पीसी बिल्ड। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करते जाना। बाय बाय, टाटा।